खांसी ठीक करने में कॉफ सिरप्स का रोल बिल्कुल मिनिमल है। 2 साल से छोटे बच्चों में कॉफ सिरप्स बिल्कुल रिकमेंडेड नहीं है। 2 से 6 साल के बच्चों में भी कॉफ सिरप्स सिर्फ डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पे दिए जाने चाहिए। ओवर द काउंटर कॉफ सिरप्स नुकसान ज्यादा कर सकते हैं क्योंकि उनके अंदर मोस्टली नेजल डीकंजेस्टेंट्स, पैरास्टामोल और कॉफ सप्रेसर्स होते हैं जो कि कॉफ को दबाते हैं और उस वजह से म्यूकस थिक होके कई बार निमोनिया या सीरियस बैक्टीरियल इन्फेक्शंस भी कर सकता है।